अस्सलामुअलैकुम, क्या हाल है मेरे प्यारे व्यूवर्स। आज आपको हम दिखाते हैं अपना मवेशी फार्म। ये आप देख रहे हैं हमारा मवेशी फार्म। ये आपको नज़र आ रहा होगा, अच्छी नस्ल की भैंसें हैं। ये आप देख रहे हैं। हमने इनको भूसा डाल दिया है, ये आप देख रहे हैं। ये आपको नज़र आ रही होंगी, अच्छी नस्ल की हैं। जब ये तैयार हो जाएंगी फिर हम इनको मंडियों में बेच देंगे। ये प्यारा सा कट्टा है, ये आपको दिखा रहे हैं हम। बड़ा क्यूट सा है, ये आप देख सकते हैं मराठिया हैं। ये आपको नज़र आ रहे होंगे। ये देखें हमारा मवेशी फार्म, ये आपको नज़र आ रहा होगा। बड़ा क्यूट सा है, अच्छे हैं, नस्ल के हैं।